सामने तो खूबसूरत लड़की कॉल पर बात कर रही है। अरे ये क्या लड़की तो पैसा रखी है, कोई देख तो नहीं रहा है ना? आसपास देख लेता हूँ। चलो पैसा निकालकर अपने टोपी में रख लेता हूँ ताकि लड़की को शक ना हो। ओ भाई साहब, क्या आपने मेरे जेब से पैसा निकाला क्या? इसमें पैसा तो दिख ही नहीं रहा है। निकाला तो दे दो भाई साहब। मैं शक्ल से तुमको चोर दिख रहा हूँ क्या कि मेरे पर शक कर रही हो? तुम्हें शर्म नहीं आता? मेरे पर शक कर रही हो? निकाले हो तो दे दो ना, मैं तो इसी में रखी थी, प्लीज भाई साहब दे दो। तुम्हें शर्म नहीं आता? मेरे पर शक कर रही हो? मैं जा रहा हूँ। तुम लड़की का पैसा चुरा लिए हो, उसी टाइम से ड्रामा कर रहे हो। ये देखो टोपी में पैसा रखा है। तुम ही बताओ इस चोर के साथ क्या किया जाए। इधर चलो दोस्तों, आप लोग कमेंट में बताइए इसके साथ क्या किया जाए।